ये हमारे बिल्डर साहब हैं, स्लेटिंग पर आप देख सकते हैं हमारे साथ लगे हुए हैं। और ये इतना खूबसूरत नज़ारा है कि आप देख सकते हैं, देख के बिल्डिंग मार सकते हैं, इतना एक्सपीरियंस है, आप देख रहे हैं। और महाराज आप कितना दिन से बिल्डिंग मार रहे हैं? 4 साल हो गया हमारे बिल्डर साहब के एक्सपीरियंस में। आप जहाँ से हो सकते हैं लगा सकते हैं। ये देखिए कितना मेहनत है। ओके।